दोस्तों देख रहे हम लोग दही आए हैं। दही बाहर से लेने के लिए आए थे। अरे जलेबी था नहीं तो लोग दही लेके जा रहे हैं। अगर जलेबी छान रहा है तो वहाँ हम लोग जाके दही जलेबी के साथ खाएंगे। देखिए दही पैक है। देख रहे भैया जलेबी छान रहे हैं सुबह सुबह। नहीं खाली तीता चटनी, मीठा चटनी नहीं है मिल गया। पत्ता डाल दिए। जलेबी छनता हुआ है। डाउ करा बहुत तेजी ला लो। जलेबी और दही आज खाया जाएगा। हम लोग चला जाएगा पुल पे खाया जाएगा।